हाय एवरीवन, मेरा नाम हिमांशु है। जैसा कि आप जानते हैं कि CHSL 2020 की टाइपिंग 1 जुलाई को होने वाली है, तो मैं इस वीडियो में आपको थोड़ा सा टाइपिंग के बारे में बताना चाहूँगा। तो मेरी टाइपिंग स्पीड जो है 55 से 60 आ जाती है, क्योंकि मुझे 3 से 4 महीने लगे हैं, जिसमें कि मैं 30 से 40 मिनट सिर्फ प्रैक्टिस करता था, क्योंकि मेरे ऊपर उस टाइम कोई प्रेशर नहीं था, मेरा कोई एग्ज़ाम नहीं था, तो मैं ऐसे ही करता था। तो जब एग्ज़ाम आया तब तक 3-4 महीने में मेरी प्रैक्टिस हो चुकी थी। तो अब आपके पास लगभग 1 महीना बाकी है, लगभग 30 से 35 दिन। वैसे तो बहुत से लोगों ने टाइपिंग कर ली होगी शुरू, या 35 की स्पीड पे पहुंच भी गए होंगे, पर जिसने अभी भी शुरू नहीं की है, तो आप ये मत सोचना कि आप नहीं कर सकते, क्योंकि ऐसे ऐसे लोग हैं जिन्होंने 20-20 दिन में 35 की स्पीड मारी है। तो आप अभी टाइपिंग शुरू करें। तो मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ टाइपिंग का। वैसे आपने टाइपिंग सॉफ्टवेयर सुने होंगे कुछ, जैसे टाइपिंग मास्टर हो गया, कुछ ऑनलाइन वेबसाइट्स भी आपको मिल जाएंगी। तो मैंने जहाँ से सीखा मैं आपको वो बता सकता हूँ, ठीक है। तो अपन देखो, मैं आप एक वेबसाइट है indiatyping.com, मैं यहाँ प्रैक्टिस करता था। तो इसमें मैं आपको बता देता हूँ आपको स्टार्ट कैसे करना है। देखो, टाइपिंग ट्यूटर में जाओगे आप, इंग्लिश टाइपिंग ट्यूटर आएगा। ये ऐड वैड आप हटा देना, ठीक है। इसमें आपको पहले तो एक्सरसाइज दे रखी है, जैसे 1 से 12 तक। इसमें आपको सिर्फ अल्फ़ाबेट मिलेंगे, वर्ड नहीं मिलेंगे पूरे। जैसे ये हो गया। एक चीज़ आप ध्यान रखना, पहले तो आप ये स्टार्टिंग जो हैंड पोजीशन होगी ना आपकी, ये होगी ASDF सेमीकोलन LKJ, ये आप फिंगर देख लो। अब हम इस पे जाते हैं। जैसे हमने F टाइप करना है, इसमें भी आपको नीचे फिंगर शो करेगा कि आपको कौन सी फिंगर से टाइप करना है। देखो F हमने करा, अब ये नीचे फिंगर चेंज हो गई, देखो J की। फिर उसके बाद स्पेस बार, अगर आप राइट हैंडेड हैं तो राइट हैंड से, राइट थंब से मारे, अगर लेफ्ट हैंडेड है तो लेफ्ट थंब से मारे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। DDF, ऐसे आप इसको प्रैक्टिस करो। और एक एक्सरसाइज को आप कम से कम 4-5 बार प्रैक्टिस करें। 12 एक्सरसाइज है, और इस पर ज़्यादा टाइम मत वेस्ट करना एक्सरसाइज पे, क्योंकि आपके पास टाइम कम है। आपको फटाफट रोज़ पे जंप करना है। जब तक आप एक्चुअल वर्ड टाइप नहीं करेंगे ना, तब तक आपकी स्पीड नहीं बढ़ेगी, आपको फील नहीं आएगा, और शुरू में आपको बोरिंग बोरिंग होगा। पर जब वर्ड आपके टाइप होने लगेंगे, आपको मज़ा भी आएगा, आपकी प्रैक्टिस भी अच्छी होगी। अब आप ये रोज़ टाइप करेंगे वर्ड है, इसमें 10 से 12 रो दे रखी है। 1 मिनट, देखो ये 12 रो इसमें दे रखी है। आप इसको थोड़ा टाइम दो, 2-3 दिन दो, बार बार करो। उसके बाद आप जाओ पैराग्राफ टाइपिंग पे। देखो, टाइपिंग टेस्ट में आप जाओगे, इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट में। इसमें आप अपना नाम डालो, जो भी आपका नाम है, ABC, ठीक है, जो कुछ भी डाल दो। उसके बाद ये टाइमिंग दे रखी है, स्टार्टिंग में आप 2 मिनट से शुरू कर दो, 10 मिनट आप कर नहीं पाओगे एकदम से। हम पैराग्राफ ले लेते हैं, कोई भी बैंक ले लिया, जैसे स्टार्ट टेस्ट, नाम में ये कर दो, ठीक है। और इसमें एक चीज़ का ध्यान रखना, जैसे इसमें हम बैंक टाइप करेंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ, BANKS, ठीक है। इसमें क्या हुआ, जब R पे आया तो R पे हाईलाइट हो गया, पर एग्ज़ाम में ऐसा नहीं होता। तो आप ये हाईलाइट एंड ऑटो स्क्रॉल का जो ऑप्शन है, इसको डिसेबल कर दो, क्योंकि आपको नहीं तो गलत हैबिट हो जाएगी, एग्ज़ाम में प्रॉब्लम होगी फिर। आप इसके बाद जितनी पूरा टाइप करो, 2 मिनट का टाइम है तो 2 मिनट टाइप होएगा, उसके बाद ऑटोमेटिकली रिजल्ट आ जाएगा। ऊपर टाइम भी शो कर रहा है, देखो टाइम लेफ्ट, 2 मिनट होते ही ख़त्म हो जाएगा। इसको आप शुरू में आप 2 मिनट करना, उसके बाद 5 मिनट 10 मिनट पे आ जाना, क्योंकि आपको एक्चुअल एग्ज़ाम में 10 मिनट टाइप करना पड़ेगा। तो इसलिए 10 मिनट की हैबिट आप डालना, क्योंकि 10 शुरू आपने अगर टाइपिंग नहीं करी अभी तक, तो आपकी उंगलियां भी दर्द होंगी, इसलिए आपको 10 मिनट पे जाना ज़रूरी है। इसके बाद आपको स्पीड बढ़ाने के लिए कॉमन वर्ड्स की इसमें कुछ ड्रिल्स दे रखी हैं, 10 ड्रिल हैं, देखो 1 to 10। इसमें वो वाले शब्द आपको मिलेंगे जिसमें जैसे दा हो गया, ऑफ, एंड, जो हर पैराग्राफ में आते ही आते हैं। तो आप इसको ज़रूर टाइप करना, और पैराग्राफ टाइपिंग और ये दोनों साथ साथ चलाना, ताकि आपके
इन पे हाथ तेज होगा ना तो आपकी स्पीड ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। और बाकी आपको टाइम अच्छा खासा देना पड़ेगा, क्योंकि 1 महीना आप पे प्रेशर भी होगा, एग्ज़ाम निकाला है आपने, तो घंटों घंटों प्रैक्टिस करिए, 5 घंटे 6 घंटे, और गैप में करिए, उसमें टाइम गैप देना। ऐसा नहीं है कि 1 घंटा लगातार बैठ गए तो आपकी टाइपिंग होगी नहीं, आपकी 15-20 मिनट बाद उंगलियां चलनी बंद हो जाएंगी। मान लो 15 मिनट टाइप करो, उसके बाद 5-10 मिनट का गैप दो, फिर बैठो, ऐसे करनी है। बस आप मेहनत करिए, बाकी और क्या ही बोले आप। पैराग्राफ इसमें आपको काफ़ी सारे मिल जाएंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बारी। ये देखो 200 पैराग्राफ है, अलग अलग पैराग्राफ टाइप करो हर बार, आपका हाथ सेट होगा, धीरे धीरे कॉन्फिडेंस आएगा आपको। बाकी जान लगा दो, 1 महीना बचा है सिर्फ। बाकी देखो आपको कुछ चीज़ें मैं बता देता हूँ जो आपको टाइपिंग करते वक्त ध्यान रखनी है। वो ये है कि एक तो आपको चेयर पर बैठना है। ये गलती मत करना कि आप बेड पे बैठ के टाइपिंग कर रहे हो। मैं करता था कि मेरे पास टाइम था, आपके पास सिर्फ 30 दिन है, चेयर पे बैठो, टेबल चेयर, आपके पास लैपटॉप है तो उसको टेबल पे रखो, चेयर पे बैठो। दूसरी चीज़, आपको अपनी हैंड पोजीशनिंग जो है ना, आपकी अपनी कलाइयों को सहारा मत देना, आप उंगलियां रखना कीबोर्ड पे, बाकी आपकी कलाइयाँ हवा में होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप सहारा दे रहे हो, तो वो गलत है, उससे आपकी स्पीड कम होगी। तीसरी, आपको कीबोर्ड की तरफ नहीं देखना, आपको स्क्रीन पे देखना है, स्क्रीन टू स्क्रीन टाइपिंग होगी आपकी, स्क्रीन पे देखना। और एक चीज़ जो आपको होगी, आपको हो सकता है आपकी स्पीड ना बढ़े, क्योंकि टाइम लगता है शुरू के दिन, आपको फ्रस्ट्रेशन होगी कि भाई स्पीड क्यों नहीं बढ़ रही। प्रेशर भी होगा, मामूली सी बात है, एग्ज़ाम सर पे है तो प्रेशर होगा, ये मत सोचना कि प्रेशर ना हो, प्रेशर होगा। तो जल्दीबाजी के चक्कर में आप अपनी एक्यूरेसी को ख़राब मत करना, 97 to 98% एक्यूरेसी रखना, 2 से 3% गलतियाँ होने दो, 100% के चक्कर में भी नहीं जाना आपको। बाकी देखो, आप प्रैक्टिस करो, बढ़िया से मेहनत करो, आपने कंपटीशन निकाला है, लाखों बच्चे बैठते हैं, आप कुछ हज़ारों में आए हो, तो ढील बिल्कुल भी मत दो। ज़रूरी नहीं है कि एग्ज़ाम फिर से आपका निकल जाए, तो इसलिए 1 महीना बचा है, बाकी सारी चीज़ें छोड़ दो, सिर्फ़ और सिर्फ टाइपिंग करो, किसी से बात मत करो, कमरे में बैठ जाओ, बस लगे रहो, खाओ पियो, टाइपिंग करो। बाकी ठीक है, अब वीडियो को ख़त्म करते हैं। बाकी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आप, इतनी मेहनत करी है हमने। ठीक है, बाय बाय।